दिल्ली और जम्मू में पिछले कुछ दिनों से लगातार तापमान 40 डिग्री के पार बना हुआ था, जिसके कारण लोगों को काफी परेशानी हो रही थी। जिसके बाद गुरुवार रात अचानक मौसम ने करवट ली और जोरदार आंधी के बाद बारिश ने दस्तक दी। बारिश आने से मौसम में ठंडक आई है, जिससे लोगों को गर्मी से काफी राहत मिली है। आइए दिखाते हैं दिल्ली और जम्मू का नज़ारा। जम्मू से सन्नी कुमार भारद्वाज की रिपोर्ट।